everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are fine. Thank you so much for 100 plus subscriber on our YouTube. आज का जो वीडियो है वो व्यूवर और सब्सक्राइबर की वोट पे बनाया जा रहा है। जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि मैंने इंस्टा पे एक वोट शेयर किया था। वीडियो आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए, मैंने वहाँ पे 3 ऑप्शन दिया था, तो सबसे ज्यादा वोट अनबॉक्सिंग को मिला है। थैंक यू सो मच फॉर। हमारा इंस्टा आईडी नहीं पता है वो जल्दी से जाकर हमारा इंस्टा आईडी को फॉलो कर लीजिए, और आप चाहे तो हमारे पर्सनल आईडी को भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो के एंड तक जरूर देखना, वीडियो को लाइक कर देना, खूब सारा शेयर कर देना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप। लेट्स गेट स्टार्टेड। सो आज हम ये बॉक्स को अनबॉक्स करेंगे। तो ये बॉक्स मैंने अमेजोन से परचेज किया है। मैंने ये कॉम्बो में परचेज किया है। आप चाहे तो सेपरेट भी परचेज कर सकते हैं, बट सेपरेट में एक ही चीज़ है कि आपका थोड़ा प्राइस ज़्यादा हो जाएगा। अगर आपका पॉकेट अलाउ करता है तो आप परचेज कर सकते हैं। वैसे तो आपको ये फ्लिपकार्ट या मिंत्रा या फिर और भी वेबसाइट में मिल सकते हैं, आप जहाँ से चाहो वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। हेयर ड्रायर और हेयर स्ट्रेटनर, इसमें आपको हेयर ड्रायर भी 2 ईयर का गारंटी के साथ मिल जाएगा और हेयर स्ट्रेटनर भी 2 ईयर का गारंटी के साथ मिल जाएगा। तो चलिए आइए हम इसे ओपन करके दिखाते हैं। आपको ये बॉक्स मिल जाएगा। इसका पैकेजिंग काफ़ी अच्छा है। गाइस सबसे पहले बात करते हैं इस ड्रायर का। तो ये आपको इलेक्ट्रिक से यूज़ करना होगा। इसका आपको प्लग मिल जाएगा जो आपको स्विच बोर्ड पे लगाना है। और जैसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते होंगे कि यहाँ पे आपको ये ऑन ऑफ का बटन मिल रहा होगा। यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको 2 ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख ही रहोगे 2 ऑप्शन होगा। यहाँ पे एक होगा लो ऑप्शन और एक होगा हाई। तो आपको यहाँ पे एक प्लग भी परचेज हो जाएगा जो कि आपको ये यहाँ पे अटैच करना होगा ताकि आपका एयर काफ़ी अच्छा से। तो आप देख सकते हैं ये अटैच हो गया है, आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोई बड़े लोग पर यूज़ कर रहे हैं तो आप इसका टेम्परेचर हाई कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप छोटे बच्चों पे यूज़ कर रहे हैं तो इसका टेम्परेचर आप लो। यूज़ करने से सबसे पहले आपको अपने बालों पर सीरम अप्लाई करना है। अब हम बात करते हैं हेयर स्ट्रेटनर। इसको भी आपको इलेक्ट्रिक से यूज़ करना पड़ेगा। आपको इस टाइप का प्लग मिल जाएगा जो कि आपको स्विच बोर्ड पे लगाना है। और गाइस इसमें साथ ही साथ आपको ऑन ऑफ का भी बटन मिल जाएगा जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, और यहाँ पे लाइट भी दिख जाएगा। अगर आप इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पे लाइट ऑन। इसमें सबसे खास चीज़ आप जरूर ध्यान दें, आप अपने गीलों बालों पर इसको यूज़ ना करें, और साथ ही साथ अपने ऑयली हेयर पे भी ना यूज़ करें, क्योंकि आप इसे यूज़ करोगे तो आपका बाल बहुत हार्म हो जाएगा, बहुत हेयर फॉल भी होगा और आपका बाल डैमेज भी हो सकता है। हेयर स्ट्रेटनर यूज़ करने से पहले आप अपने बालों पर सीरम अप्लाई कर लीजिएगा। आप सोच ही रहोगे कि बार बार मैं सीरम क्यों अप्लाई करने बोल रही हूँ। सो गाइस अगर आप सीरम अप्लाई नहीं करोगे तो आपका बाल और भी ज़्यादा डैमेज हो सकता है, क्योंकि आपका सीरम ही आपको बाल को प्रोटेक्ट करेगा डैमेज से और हीट से। गाइस आप कोई भी ब्रांड का सीरम यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको ये बुकलेट भी मिल जाएगा, आप इससे भी देखकर यूज़ कर सकते हैं। तो ये थी हमारी कुछ हेल्पफुल टिप्स। तो चलिए आइए यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम यूज़ करेंगे हेयर ड्रायर अपने गीले बालों पर, फिर हम अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब कर लेंगे। हम अपने हाथों की हेल्प से अपने हेयर ड्रायर को फ्लिप कर लेंगे और दूसरे हाथ की हेल्प से अपने हेयर को वेव करते हुए ड्रायर को यूज़ करेंगे। अब आप अपने हेयर पर सीरम अप्लाई करें। फिर अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब कर लेंगे। अब आप देख ही सकते होंगे कि इनके बाल कितने सुलझे हुए दिख रहे हैं। फिर अब हम अपने हेयर को सेक्शन वाइज डिवाइड कर लेंगे। जो बाल को स्ट्रेट नहीं करेंगे उसे हम किसी क्लिप या रबर बैंड की मदद से सिक्योर कर लेंगे। फिर हम अपने बालों को स्ट्रेटनर की हेल्प से स्ट्रेट कर लेंगे। टॉप से स्ट्रेट करते हुए धीरे धीरे हम अपने बालों को स्ट्रेटनर की मदद से स्ट्रेट कर लेंगे। अब आप देख ही सकते होंगे कि इनके बाल कितने स्मूथली स्ट्रेट हो गए हैं। जो बाल बचे हुए हैं उनको भी हम इसी प्रोसेस से स्ट्रेट कर लेंगे। ये रहा हमारा फाइनल लुक।
टुडेज वीडियो। आई होप आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो मुझे कमेंट करके जरूर बताने की कोई जरूरत नहीं है, आप बेझिझक इसे परचेस कर सकते हैं। काफी अच्छा था नेक्स्ट वीडियो। टिल देन बाय बाय एंड टेक केयर।